बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बहुत ही ज़बरदस्त टोटका लेकर आई हूँ खांसी के हवाले से। अगर किसी की खांसी ना रुक रही हो तो ये टोटका भी आजमा के देखें। अगर किसी की खांसी नहीं रुक रही तो 2 सेब के छिलकों को 1.5 कप पानी में इतना पकाएं कि आधा कप रह जाए। इसमें 1 चम्मच शहद मिक्स करके पी लें। इतना गर्म हो जितना पिया जा सके। 3 दिन तक सिर्फ पीना है और ये बच्चों को भी आप दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। इंशाल्लाह खांसी का नामो निशान भी नहीं रहेगा। इस टोटके को आजमाएं और मुझे दुआओं में याद रखें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।